વાગરા ખાતે ભરૂચ લોકસભાના ઉમેદવાર ચૈતર વસાવાના સમર્થનમાં પંજાબના આમ આદમી પાર્ટીના મુખ્યમંત્રી ભગવત માનની રેલી યોજાઈ હતી આ વેળાએ ભાજપ અને મોદી ઉપર મુખ્યમંત્રીએ નિશાન સાધ્યા હતા આગામી લોકસભાની ચૂંટણી માટે મતદાનને માત્ર બે જ દિવસ બાકી રહ્યા છે ત્યારે આમ આદમી પાર્ટીના સ્ટાર પ્રચારક અને પંજાબના સીએમ ભગવંત માને વાગરા ખાતે ઇન્ડિયા ગઠબંધનના ઉમેદવાર ચૈતર વસાવા માટે રોડ શો કરીને પ્રચાર કર્યો હતો આ તબક્કે ભાજપ અને સરકાર વિરુદ્ધ આકરા પ્રહાર કર્યા હતા મોદીએ દસ વર્ષમાં તો શું કર્યું નથી ના રોજગાર ના શાળા ના પંદર લાખ ખાતામાં કોઈને આપ્યા માત્ર ખોટા વાયદા કર્યા આ ભારતીય જનતા પાર્ટી નહીં આ ભારતીય જુમલા પાર્ટી છે તેમ કહી તેઓએ ભારતીય જનતા પાર્ટી ઉપર નિશાન સાધ્યું હતું વધુમાં તેઓએ એમ પણ કહ્યું હતું દસ વર્ષ બાદ પણ તેમના પાસે સ્મશાન કબ્રસ્તાન મંગળસૂત્ર અને હિન્દુ મુસ્લિમ સિવાય કોઈ મુદ્દા નથી આમ આદમે પાર્ટીને સરકારે દિલ્હી અને પંજાબમાં મફત વિજળી શિક્ષા આરોગ્ય અને સરકારી નોકરીઓ આપી છે રમૂજ અંદાજમાં તેમણે લોકોને મતની અપીલ કરતા જણાવ્યું હતું કે ચૈતરભાઈનું એક નંબર છે ઈવીએમમાં પણ એક નંબર છે અને પરિણામમાં પણ એક નંબર આવશે એક નંબરનું બટન દબાવી ચૈતરભાઈને વિજેતા બનાવજો જો એક નંબર સિવાયના બટન જોશો તો મોટી આબિંદે થશે આખરી ગરમીમાં પણ લોકો રેલીમાં આવી પહોંચ્યા હતા આ કાર્યક્રમમાં बरूच जिला कांग्रेस समिति ने आगे वालों आम आदमी पार्टी ना गोपाल इटालिया सहित ना होदेदारों पण उपस्थित रहिया था कोई अनिश्चय बनाव न बने तेमज कायदो आणि व्यवस्था जर्वाई रहती हेतु सर पुलिस नो चुस्त बंदोबस्त खड़की देवमावियो तो, तो उस पे आपको बटन दबाना है पूरे देश में बारूच सीट पर सबकी नजर है के बारूच में क्या होगा क्योंकि तो यहां के लोग इनकलाबी लोग हैं यहां के लोग क्रांतिकारी लोग हैं आपका प्यार जिस तरीके से मिल रहा है इसको किसी करंसी में नापा तोला नहीं जा सकता चेत्र भाई को जितना प्यार आप करते हो उसको किसी करंसी में नापा तोला नहीं जा सकता चेत्र भाई आपके मसलों में लड़ते हैं जल जंगल जमीन इन मुद्दों पे चेत्र भाई लड़ते हैं इसके लिए इनको जेल में जाना पड़ा इनकी पत्नी को जेल में डाल दिया शायद इनकी आवाज को दबाना चाहते होंगे अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल दिया शायद उनको लगता होगा कि इनको जेल में डाल के हम पार्टी की आवाज दबा देंगे लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं अरविंद केजरीवाल और चेतर भाई ये व्यक्ति नहीं है ये सोच का नाम है सोच को कैसे जेल में डालोगे कांग्रेस के बाद यहां पे सभी पदाधिकारी आए हैं वीरो सबके साथ ऐसे ही कर रहे हैं ये चाहते नहीं है विपक्ष हो किसी के खाते फ्रीज कर देते हैं बैंक अकाउंट हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री उनको उठा के अंदर फेंक दिया पंजाब में गवर्नर के जरिए तंग किया जा रहा है मुझे ममता बनर्जी को तंग कर रहे हैं यहां इनकी सरकार नहीं है वहां ये चाहते पैसे से या तो एमएलए खरीद लो तो या तो फिर उनको कागजी ना भरने दो क्या हुआ सूरत में सूरत में क्या हुआ कांग्रेस का कैंडिडेट खरीद लिया बाकी सारे जो आजाद उम्मीदवार थे खरीद लिए और सूरत में घोषित कर दिया कि बीजेपी जीत गई आप मुझे ये बताओ भाई साहब सूरत के पंद्रह लाख लोगों में से अगर दो लाख लोगों ने नोटा दबाना था कि नोटा का मतलब होता है इनमें से कोई भी हमें पसंद नहीं तो उनका हक हाँ कहां गया ऐसे कैसे आप कर सकते हो डिक्लेयर ऐसे कैसे घोषित कर सकते हो आप भाई चार जून को कर देते कि नोटा को इतनी पड़ी इस उम्मीदवार को इतनी पड़ी और कोई उम्मीदवार नहीं था तो जेतु गले कर देते तो ये धक्के से जबरदस्ती से लोकतंत्र को छीन चंडीगढ़ में क्या हुआ चंडीगढ़ में मेयर का चुनाव हुआ था छत्तीस वोट गिनने थे आठ वोट खराब कर दिए जान कर, हम सुप्रीम कोर्ट में गए सुप्रीम कोर्ट ने कहा आम आदमी पार्टी का मेयर होगा चंडीगढ़ में हमारा मेयर है तो जबरदस्ती जीतने की आदत हो गई इनको लोकतंत्र को बचाइए देश को बचाइए ये संविधान खतरे में है ये संविधान बदल देंगे बाबा साहब का ये बाबा साहब बाबा अम्बेडकर जी का लिखा हुआ संविधान बदल देंगे और कह चुके हैं हमें दे दो इतनी सीटें हम संविधान बदल देंगे लेकिन पहले दो राउंड जो हुए हैं उन दो राउंड में हवा निकल गई अब उनका 400 पार का नारा बदल गया 400 पार का नारा बदल गया अब मंगल सूत्र पे आ गए वोट लेने थे दस साल में क्या किया क्या किसी यहाँ खड़े बहुत सी जनता खड़ी है किसी को मोदी जी ने रोजगार दिया कोई स्कूल बनाया कोई अस्पताल बनाया कोई सड़क बनाई करते कुछ है नहीं कभी शमशान घाट और कब्रिस्तान कभी मंगलसूत्र कभी ये कभी वो लोगों को डरा के वोट देते हैं भाई हम नफरत की राजनीति नहीं करते मैंने पार्लियामेंट में बोला था कि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिए कौम को कबीलों में मत बांटिए एक बेहतर देश है एक बहता दरिया है मेरा भारत देश इसको नदियों और झीलों में मत बांटिए नफरत की राजनीति करते हैं, हम नफरत की राजनीति नहीं करते अरविंद केजरीवाल को इसीलिए अंदर किया कि अगर ये बाहर रह गया तो ये भाजपा का सुपड़ा साफ कर देगा क्योंकि दिल्ली में हमने साफ किया पंजाब में हमने साफ किया है आम आदमी पार्टी जब का, काम की राजनीति करती है नाम की राजनीति नहीं करती काम की राजनीति करती है आम आदमी पार्टी स्कूल देख लो दिल्ली के शानदार हो गए दिल्ली में बिजली बिल्कुल फ्री है मुफ्त मिलती है सबको 24 घंटे मिलती है पंजाब में भी फ्री है मुफ्त मिलती है तिरतालीस हजार फोर्टी थ्री थाउजेंड तरतालीस तो हजार नौकरियां दे के आपके सामने खड़ा हूं आपके सामने खड़ा हूं सिर्फ दो साल में दो साल हुए सरकार बने हुए तरतालीस तो हजार सरकारी नौकरियां दे दी तो इसीलिए मैं कहना चाहता हूं ये कुछ करते हैं नहीं जुमले बनाते हैं बस जुमले भारतीय जुमला पार्टी बीजेपी भारतीय जुमला पार्टी है जुमले बनाते रहते हैं ये कर देंगे वो कर देंगे कुछ नहीं होता लाख रुपए आ गया आपके खाते में पंद्रह लाख आ गया हमारे यहां भी नहीं आया मैंने पार्लियामेंट में पूछ लिया था मैंने कहा पंद्रह लाख की रकम लिखता हूं मैंने कहा पंद्रह लाख की रकम लिखता हूं तो कलम रुक जाती है काले धन के बारे में सोचता हूं तो स्याही सूख जाती है मोदी जी हर बात ही जुमला निकली अब तो यह भी छा क्या चाय बनानी आती है ये भी पक्का नहीं पता चाय बनानी आती है या नहीं सो so भाई साहब ये झूठ चल रहा है देश में इस झूठ को पहचानी बटन मशीन में भी एक नंबर पर है आना भी एक नंबर पर है ये बात याद रख लेना बस जाते ही एक नंबर का बटन दबा देना अगर दूसरे तीसरे बटन की तरफ देखोगे आंखों में मोतिया हो जाएगा एक नंबर दबा के अपना तंदुरुस्त आंखें लेके वापस आओ ये मैं कहना चाहता हूं आपको और देश में रिजल्ट आना चाहिए भरूज का भरूच के लोगों ने नई लिखी नई कहानी भरूज से चेत्र बसावा लाखों वोटों से जीते ऐसी खबर आनी चाहिए ऐसा करता हूं आपने बहुत ने चीखे भी मारनी है नारे भी मैं दस किट आपके तरफ मैं कर देता हूं जो दिल में आता कर लो दोनों इन कला इन कला चित्र भाई इनका स्वागत करेंगे और अपने विचार अपना धूखा अपना आमंत्रण ने माना पोता ना ખૂબ વ્યસ્ત શિડ્યુલ હોવા છતાં આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત સરદાર માન સાહેબ અને જેમણે પૂરા દેશમાં પંજાબમાં સરકાર બનાવી અને પૂરા દેશમાં પંજાબમાં જે કામગીરી કરી અને પૂરા દેશમાં જે નામ એમણે બનાવ્યું એમને અહીં આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત થયા છે ત્યારે એમને ખૂબ ખૂબ આભાર માનું છું સાથે સાથે અહીં મોટી સંખ્યામાં ટૂંકા મેસેજથી સાંજે જ આપણું શિડ્યુલ નક્કી થયું અને સવારે બધા તમે અહીંયા ઉપસ્થિત થયા ત્યારે વાગરા તાલુકાના મારા વડીલો યુવાનો માતા બહેનો સૌને હું આવકારું છું આ વખતે જ્યારે ઇન્ડિયા ગઠબંધન થયું છે તો ઇન્ડિયા ગઠબંધનના ઉમેદવાર જીતે છે જીતે છે અને જીતે છે ભાજપ આજે બોખલાઈ ગઈ છે એમના ઉમેદવાર મનસુખ દાદા

આજે તમામ સમાજના લોકો આપણી સાથે છે આદિવાસી સમાજ હોય માઇનોરિટી સમાજ હોય ક્ષત્રિય સમાજ હોય કે પાટીદાર સમાજ હોય કે દલિત સમાજ ત્યારે આ માત્ર ત્રણ દિવસ બધા સાચવી લેજો એ જ વિનંતી સાથે હું આજની વાણીને હું વિરામ આ ત્રણ દિવસ ઇન્ડિયા ગઠબંધનના તમામ લોકો સાચવી લેજો એ જ વિનંતી સાથે આપ સૌ અમારા ટૂંકા ઉપસ્થિત થયા એ બદલ આપ સૌ વડીલો યુવાનો ઇન્ડિયા ગઠબંધન તમામ પદાધિકારીઓ કોંગ્રેસ સમિતિના તમામ પદ અધિકારીઓનો હું આભાર વ્યક્ત કરી છું બધાનો ખૂબ ખૂબ આભાર ઇનકલાબ ઇનકલાબ ધન્યવાદ